संगवारी हो, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। आज दिनांक 4 अगस्त 2022 के सिमगा ब्लॉक के ग्राम कामता में प्रस्तावित स्पंज आयरन कंपनी के जन सुनवाई प्रशासन द्वारा रखे गए रही है। ज़्यादातर ग्रामीण कंपनी के विरोध में रही से ये प्रकार से जन सुनवाई संपन्न हुई। जन सुनवाई के कुछ देर पश्चात कुछ असामाजिक तत्व मन के द्वारा महिला मन के ऊपर हमला करे के मामला सामने आए हुए। देखो हमार ग्राउंड रिपोर्ट। का ना है दाई आपके? मोलता धुरु ना है। तो यहाँ कैसे आए हो? अब यहाँ गुंडा माना छेड़छाड़ करी से चुरी चाकी फूटी से तो हम यहाँ आए थाना में रिपोर्ट करें। अच्छा, तो वहाँ जी हाँ जन सुनवाई हुआ रही से वहाँ आप मन के साथ मारपीट हुए है? हाँ, बाहर में हो है, रोड ऊपर हुए है जन सुनवाई के बाद। तो मारने वाला का नाम हम कुछ जानते हो? नहीं जानना मैं जो जानते ऐसे आन गाँव के तो वो काकर संगारी से वह बोला यहाँ सुनील महेश्वरी भेजे रही से गुंडा। सुनील महेश्वरी भेजे रही से और सुनील महेश्वरी भी तो गेरी ना वहाँ नहा गेरी से ऐसे भाषण देख बात चल दी। अच्छा, तो नाम हम जानता हो? कुछ नाम हम जानते हो? तो नहीं जाना सर। तो आपके का नाम है दीदी? सहोदरा वर्मा कामता के। अच्छा, कामता से। तो यहाँ कैसे मारपीट शुरू हो गया आप मन कुछ बता? मैं जब बोले हाँ ये माला मारिस था। अच्छा। मोर गांव के लाते कौन होता था महिला माला मारने वाला ऐसे कि के हैं तो मोर पीटा मारी दूर। वो मारने वाला नाम हम जानता हो? विक्की मानपुरी। विक्की मानिकपुरी। हाँ। आओ यश शर्मा। आओ अविनाश दास। अच्छा। हाँ। अविनाश दास। आओ वो सब सुनील महेश्वरी के है ओमन। हाँ, सुनील महेश्वरी संग मारी से। हाँ, ओकर साथ में आरी से। अच्छा। लक्ष्मी पांडे भाटापारा। लक्ष्मी पांडे भी आरी से ओकर संग में भाटापारा के। हाँ। और कौन आरी से? ओत के जन। तो सुनील महेश्वरी कुछ बोलिस? ओमन कुछ नहीं बोले हैं। जो 3 जन गुंडा रिस ना वो मन माला मारत से। अच्छा। मैं अतके बोले हाँ कि मोर गांव के महिला मला ते कार मारत है। अच्छा। ओतके भर बोले हाँ तब मोला मारी से 2 डंडा पीटला। हाँ। और कोनल मार पड़े हुए कोई मारे हुए? ओमन पुरुष मन ही रही से वो पुरुष मन ही मारपीट करती से आप मन के साथ। हाँ। है ना, गलत व्यवहार करती से मारपीट करती से, यही बात है ना? हाँ। मैं आप मन से एक बात जानना चाहता हूँ, एक स्वर में महिला मला मारे के हाथ उठाए के चूड़ी चाकी फूटे आप मन मारपीट करिस का हाथ ला झटकारे कौन मारने वाला हमार गांव। और सुनील महेश्वरी माने पूरा नहा गेरी सो गुंडा अन पिछू रही से मोरो चूड़ी चाकी फूटे है दे। अच्छा, आपके का नाम है दीदी? उमा यादव। उमा यादव। ठीक है, आपके साथ मारपीट करिस था, चूड़ी चाकी फूटे आपके है नहीं? अच्छा, आप कामता तो मैं आप मन से ये जानना चाहता हूँ कि आप मन कंपनी के विरोध में रहे हो कि मैं आप मन से अपना जेन विरोध में रहे हो तेन मन एक बार हाथ उठा दो। मैं हाँ, ये सब सबसे बड़े गुंडा सुनील महेश्वरी संगवारी हो। आप देख सकते हो ये पूरा कामता गांव के निवासी है और कामता गांव के निवासी मन लगातार कंपनी के विरोध में मन खड़े हवे और तो मैं इकर मन से ये भी जानने का प्रयास करूँ कि कंपनी के सब एमन तो विरोध में रही से तो कंपनी के सपोर्ट में कौन कौन आदमी रही से? तो जैसे कि आप मन है जैसे मैं जानना चाहता हूँ जैसे जेन सपोर्ट कर रही से उमा के कुछ आदमी का नाम बता सकते? नाम जाना था कि एक राय नहीं है। आपके गांव कुछ आदमी भी सपोर्ट करते हैं? हाँ, और गाँव के ऐसे। हाँ। और जैसे जेन नेतागिरी से तो कौन आपके सपोर्ट में रही से? सुनील महेश्वरी तपे है। सुनील महेश्वरी जे रही लक्ष्मी पांडे भाटापारा वो जन सुनवाई से का कंपनी खुला के सपोर्ट मारी। हाँ, और खुला के कहा थे। अच्छा। और हमन बोला था कि खुलना नहीं चाहिए, कंपनी नहीं बनना चाहिए। तो मैं भी जाने का प्रयास करूँ आप मन से कि वो जगह आसपास में सुनील महेश्वरी की जमीन वमीन हवा का? घर है, जमीन है, सब है। कंपनी में जिन जमीन निकले है वो सुनील महेश्वरी की जमीन, वो आपके मन गाँव वाले मन के भी है नहीं? तो आप
तो आप देख सकते हो संगवारी हो, हमार जिन सिमगा क्षेत्र में जिन कामता गांव है वो जगह जो कंपनी खुलने वाला है वह उमा जिन सपोर्ट करे बर गे रही सब है, जिन अभी वर्तमान में कांग्रेस के जिला छाया विधायक कहे जाते सुनील माहेश्वरी, ओकर जमीन भी वो जगह हवा है और लगातार वो जिन सुनील माहेश्वरी है वो कंपनी के सपोर्ट में खड़े हुए, कंपनी खुलना चाहिए ऐसे करके ओकर सपोर्ट में खड़े हुए। लेकिन ये ग्रामीण मन जिन हवा पूरा ग्रामीण ओकर कंपनी के विरोध में खड़े हुए, यही मन चाहते कि कंपनी नहीं खुलना चाहिए। तो हम सरकार ऊपर छोड़तन कि सरकार का चाहते, ये कंपनी खुलवाना चाहते वह जिन किसान मन हवा किसान के मांग ला पूरा करना चाहते, या जिन कांग्रेस के छाया विधायक कहे जाते सुनील माहेश्वरी जिन मांग रखे हुए कि कंपनी खुलना चाहिए वो कर बात ला सुनते हैं। अब ये सरकार के अदालत में दिए जाते, सरकार का करते आगे देखबो। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। संगवारी हो, कामता गांव के सियान है, किसान है वह, होकर से जानबो कि वो भी कुछ कहना चाहते हैं ये मामला में। जी आपके नाम? हाँ, जतिराम ध्रुव। नहीं लगाना धैर्य। हाँ ठीक, जतिराम ध्रुव, ग्राम कामता। मैं वहाँ का किसान हूँ। हाँ। जो ये फैक्ट्री खोल रहा है वो बिल्कुल विरुद्ध है, क्योंकि इसके कारण पूरा वातावरण और जो न अपन चितावर देव का जो धर्म स्थल है उसका जो है ना नामो निशान मिट जाएगा, इसमें मिट जाएगा इसमें। जो चितावर जिन मंदिर है वो हाँ। कंपनी के वो जगह में आ गए का? हाँ बिल्कुल, वो तो पूरा नाला है वहाँ का अस्तित्व, जो चाहे कुआं नवरात्रि में जो वहाँ जो जलता है उसका अस्तित्व ही समाप्त हो जाएगा। तो आपके कहना है कि जो कंपनी के गंदा पानी निकल ही वो है नाला में बही जिन चितावर मंदिर के पास बिल्कुल आएगा। उसके साथ ही साथ जो अपना हम भी किसान हैं वो अपने आसपास में जो वातावरण तो बिगड़बे करेगा, वातावरण बिगड़ेगा। एक अलावा जिन कंपनी के गंदा पानी है ओकर से वो जो नाला चितावर जिन मंदिर है हाँ हाँ पास वाले जिन नाला है वहाँ से गुजर के वो पानी खराब हो जाएगा, अस्तित्व ही समाप्त हो जाएगा वहाँ का। और आप कुछ कहना चाहते हो? आपका क्या नाम है? रमऊ यादव, पूर्व सरपंच में है। हाँ हाँ। कंपनी खुले से बहुत कुछ नुकसान है, मोर खेत नज़दीक है, मोर बाल बच्चा में मतलब प्रभाव पड़ी, काबर तो मोर खेती में धान होबे नहीं करे है ना। ओकर साथ साथ मतलब चितावर दे है, हमार पूर्वज के चितावर दे वहाँ बहुत गंदगी जाही, एकर से थी हमन कंपनी नहीं खोला, ओकर विरोध हवन, बिल्कुल विरोधन पूरा गांव भर के, हाँ पूरा बस्ती भर के विरोधन, दाई मनाए पूरा सब विरोध है ओकर। हाँ हाँ, तो ये सुनील माहेश्वरी जिन हमारे गांव ला ये बिगाड़ना चाहते, झगड़ा यही उठावते, बिल्कुल सत्य बात है। हाँ बस्ती यही फोड़ते, पूरा ये फोड़ कर रख दिस पूरा। हाँ तो सुनील माहेश्वरी जिन है आज आपके ऊपर सपोर्ट कंपनी खुले कर? हाँ कंपनी सपोर्ट में, हाँ सपोर्ट में है वो, तेकर से हम ओकर सुनबे नहीं कर, वो लड़ा रहे पूरा। हाँ वो पूरा बस्ती लड़ा रहे वो। कंपनी के जिन जमीन हवा जिन सुनील माहेश्वरी के जिन कंपनी में निकले हवा जमीन बोला सुनील माहेश्वरी कब ली सवा? 15 साल के पहली है। 15 साल के पहली, 15 साल के पहली है। 15 साल के पहली ले है बोला। अच्छा। हाँ वहाँ घास जमीन है और का कहते काबिल का जमीन है, कुछ लगानी जमीन है। ये दिखाटी पाछा की कुछ हो ही एकर से सुने वो का है नहीं चुप काबर जी बोले लगी। हाँ तब ओकर लिए हमारे बहुत नुकसान है, और वो घास जमीन गला जुड़े ऐसे बस में दिखाई घास जमीन गला जुड़े, कम से कम 17 एकड़ में घास जमीन है भाई, सब लोग कब्जा कर ही हुआ पूरा। हाँ तो आप मन कतेक टाइम के पहुँचे यहाँ? हमारा यहाँ 3-4 घंटा हो गया। 3-4 घंटा हो गया? हाँ। तो का बोली से भाई आप मन रिपोर्ट लिखाल गए रहे होता? वो तो खुदे उल्टा के हमारा जवाब देते, का बोलते? नहीं लिखन वो नहीं करन, हमारा ये देवा आई कति लागे है, हम डॉक्टर घर लेगबो, हम ऐसे लेगबो आई तो हमन हाँ चेकिंग करबो का, हमन बोलते खाबो इकट्ठा हमन आई। अच्छा मतलब उमन बोला थे पुलिस वाले मन कि आप मन अगर चोट आए हो ही तब FIR लिखबो, ऐसे करके बोला थे, वही कहना है ना? अपन हाथ गोला दिखावत लागे देला। पुलिस वाले मन भी बोला थे कि मतलब चोट आए। हाँ तो नहीं बला थे।
हैं जिन मारे दिल बलावन भाई सामने में नाना है हैं और लाभो कह के खुद गाड़ी में भर और गेह दे आते छे अभी ले। अच्छा मतलब पुलिस वाले है वहाँ जिन आदमी मारपीट करत रही से मतलब खुद यहाँ है और नाने है और यहाँ छोड़े है। हाँ हम खुद देखें गाड़ी में धर के नाना तोला। तो पुलिस वाले मन के आपसे बात हुई से कि वो जिन आदमी आप मन लाए हो वो आदमी कहाँ है करके पूछे हो? हाँ हमारे पूछे कोई जवाबे नहीं देवत मन है बतावत नहीं। यहाँ पुलिस वाले मन के संग में वो जो आदमी ला रिश्ते मन है बतावत नहीं है ना वाला नहीं है मतलब नहीं है यहाँ।